वेलकम टू डायनेमिक मोटर्स। आज हमारे वर्कशॉप में आए हैं BW टाइगन। आज हम लोग इसका काम करने वाले स्टीयरिंग रैक का जो काम किया है वो दिखा रहे हैं अभी। ये स्टीयरिंग रैक हमने चेंज किया गाड़ी का। इसमें ये आवाज था और ये स्टेबलाइजर लिंकेज है गाड़ी का, ये बदली किया हमने। जो कंपनी में एस्टिमेट दिया था वो काम पूरा हो गया है। अभी चेक करते हैं जो आवाज था पहले और अभी के क्या फर्क। चेक करो, सिर्फ 7,000 चली गाड़ी। सो फाइनली गाइस गाड़ी हो गई है। जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया स्टीयरिंग रैक का। ये इसका पुराना स्टीयरिंग रैक है, हमने इसको चेंज कर दिया है और नया वाला गाड़ी में लगा दिया है। सो फाइनली गाइस काम हो चुका है पूरा गाड़ी का।